ये देख लें जी, ये गाड़ी जब बम्पी रोड्स पे चलती है तो कुछ इस किस्म की आवाज़ आती है। ये मुसलसल एक आवाज़ आती है जैसे लोहे के साथ लोहा रगड़ खा रहा हो। ये कुछ चक चक टाइप की आवाज़ है। वीडियो में तो शायद इतनी क्लियर आवाज़ ना आए। गाड़ी रोक के मैं आपको इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ, इंजन ऑफ करके ना, गाड़ी को थोड़ा बॉन्स करवा के मैं आपको उसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ। ये देखिए, जो भी मसला है, ये गाड़ी के पिछले हिस्से में से आवाज़ है। जो भी मसला है इसको हल करने की कोशिश करते हैं और फिर मैं आप दोस्तों को दिखाता हूँ। ये जी गाड़ी का स्विच ऑफ कर दिया है और गाड़ी स्टिल एक जगह पे खड़ी है। अब हम इसको थोड़ा सा बाउंस करवाएंगे। ये देखें, जैसे हम इसको ऊपर नीचे हिलाएंगे गाड़ी को, इसकी सस्पेंशन जैसे वर्किंग आएगी और ये कुछ इस किस्म की आवाज़ आएगी। ये कुछ इस किस्म की आवाज़ है। ये आवाज़ यहाँ से आ रही है इस लीफ स्प्रिंग में से। इसको लीफ स्प्रिंग भी कहते हैं और देसी ज़बान में कमानिया भी कहते हैं। तो ये जब गाड़ी नहीं होती है तो जब कंपनी फिटेड ये होती है कमानी, इसके अंदर वो हर एक पट्टे के साथ जब दूसरा पट्टा साथ मिलाते हैं तो ग्रीस करते हैं। ये ग्रीस जो है ना, सर्विस जब हम गाड़ी को करते हैं, गाड़ी को वॉश करते हैं, उस पानी के साथ ये निकल जाती है। फिर ये खुश्क हो जाती है कमानी और आवाज़ करने लगती है। तो चलें, बस इजी है ये तो, कोई इतना इसमें कुछ है नहीं ख़ास। ये देखिए, ये इसको हम यहाँ से ऑयल टपकाएंगे एक एक कतरा। ये इधर से टपकाएंगे जहाँ से ये ऊंची साइड है, यहाँ हम एक कतरा टपकाएंगे तो वो खुद ही बह के आहिस्ता आहिस्ता वो यहाँ तक पहुँच जाएगा, सेंटर तक। और इसी तरह उधर से फिर हम ये कतरा उस पॉइंट से टकराएंगे, उस पॉइंट पे ये गिराएंगे और वहाँ से ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ही जो ना ये बह के इधर सेंटर पॉइंट तक आ जाएगा और ये अच्छी तरह ये लुब्रिकेट हो जाएगी कमानी और ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। ज़्यादा ऑयल मत लगाएं, ज़्यादा ऑयल लगाने से फिर ये एक यहाँ पे मिट्टी जमेगी और फिर वो एक अलग ही सीन बन जाएगा। बस एक एक कतरा, ये दो दो कतरे बहुत है। तो जैसे हम ये कतरा यहाँ पे टपका देंगे तो और ये गाड़ी चलेगी, आहिस्ता आहिस्ता खुद ही वो लुब्रिकेट होता है, वहाँ तक वो पहुँच जाएगा और ये पूरी कमानी लुब्रिकेट हो जाएगी। ये एक कतरा यहाँ टपकाएंगे, एक आध कतरा यहाँ, इसी तरह ये जितने इसके लीव स्प्रिंग हैं हर एक के साथ एक एक कतरा, दो दो कतरे हम यहाँ पे टपका देंगे बस। कमानी के पट्टे लुब्रिकेट करने के बाद आपने इस चीज़ का वेट नहीं करना कि गाड़ी को बार बार आप बाउंस करवा रहे हैं और देख रहे हैं कि आवाज़ ख़त्म हुई या नहीं। तो ये उसके बाद आपने गाड़ी चलानी है बस, ये आवाज़ खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाएगी। जैसे वो लुब्रिकेट जो आपने एक एक कतरा गिराया है वो अपनी मतलूबा जगह तक पहुंचेगा, जहां से ये कमाने का एक पट्टा दूसरे पट्टे के साथ रगड़ खा रहा है, तो वो उसको लुब्रिकेट कर देगा और ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। ये एक आम सा प्रॉब्लम है जो कमानी वाली गाड़ियों के साथ ये मसला पेश आता है। तो जिन भाइयों को इसका नहीं पता तो इस वीडियो से उनको कुछ मदद मिलेगी।